हेलो दोस्तों। तो आज हम लोग एलेक्सा के साथ कुछ मस्ती करेंगे एंड कुछ फनी फनी वीडियो बातें पूछेंगे। तो चलिए चलते हैं एंड पूछते हैं एलेक्सा से कुछ फनी बातें। आधा पादा कौन पादा? ये पता लगाने के लिए देखिए किसके कान गुलाबी हो रहे हैं। एलेक्सा, आधा पादा कौन पादा? जिसने सबसे पहले दूसरे पर इल्जाम लगाया। एलेक्सा, बात के सुनाओ। मेरी लाइफ में गैस जैसी कोई चीज तो नहीं होती, पर मेरे पास फार्ट्स की कुछ मजेदार आवाजें जरूर हैं। क्या आप उन्हें सुनने के लिए तैयार हैं? हाँ। तो ये रहा सुबह सुबह काम से घर लौटते एक मदमस्त मच्छर का पद्दू। क्या आप ऐसी कुछ और आवाजें सुनना चाहते हैं? हाँ। ठीक है, यह रही खुले मैदान में कूदते एक कंगारू की गैस। कुछ और सुनाऊं? हाँ। क्या बात है। यह रही समंदर की गहराइयों में गोते लगाती एक नन्ही मछली की पू पू। ओके, अब कुछ और सुनना चाहेंगे? हाँ। तो अब सुनिए भीनी भीनी हवा में उड़ती एक तितली का पद्दू। क्या आप कुछ और पेश करूं? हाँ। अच्छी बात है, तो सुनिए बादलों में रहने वाली एक परी के जादुई घोड़े की हरकत। कुछ और सुनना चाहेंगे? हाँ। ठीक है, यह लीजिए बदहजमी से परेशान एक चूहे की आवाज। दिल नहीं भरा तो कुछ और सुनाऊं? हाँ। पेश है लंगोटी पहनकर भागते एक भूत का फाट। अब बताइए, कुछ और सुनाऊं? हाँ। हाँ। ओके, तो फाइनली पेश है एक सुस्त कछुए की पूंछ। बाप रे, इतनी गैस में तो एक पूरा सिलेंडर भर जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको मजा आया। और सुना।